जी भाई साहब, ये कहाँ से दवाई आप? मैं वैसे तिल्लीपुरा पड़ता है बेट रोड पर, यहीं सांटू ही रखता हूँ। अच्छा, और ये दवाई इतनी अच्छी है कि इस दवाई के अलावा बच्चों को किसी और दवाई से आराम नहीं होता। किस चीज़ के लिए दवाई है? खांसी की दवाई है ये। अच्छा, बहुत अच्छी दवाई है खांसी की। आप कब से इस्तेमाल कर रहे हैं? मेरे ख्याल से इसे 2-3 साल हो गए मुझे इस्तेमाल करते हुए। 2-3 साल से इस्तेमाल कर रहे हो, मतलब आपका कहने का मतलब है इसके सिवा और किसी चीज़ ठीक नहीं होती? नहीं, मैंने अच्छा। और भी हनी टस वगैरह भी खिलाई है, अच्छा। और वो आराम नहीं कर पाती। जो आराम ये दवाई देती है, छोटों को क्या बड़ों को भी। मम्मी पापा के लिए भी ले गया हूँ मैं ये दवाई, तो अच्छा। उन्हें भी बहुत जल्दी आराम हुआ है इससे। अच्छा। अच्छा। एक एक दिन में ही ना, मतलब 2-3 खुराक देने से आराम हो जाता है। 2-3 खुराक से ही आराम हो जाता है। बिल्कुल, बहुत तो अच्छी दवाई है। जैसे और किसी कस्टमर के लिए कुछ कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल, मैं तो यही कहना चाहूँगा, यही इस्तेमाल करें। अगर कैसी भी खांसी हो, पुरानी हो, नहीं हो, कैसी भी हो, तो यही दवाई इस्तेमाल करें। बहुत अच्छी दवाई है। थैंक यू।